जितने भी लोग कुत्तों को परेशान करते हैं, डंडा मारते हैं, उन पे पानी फेंकते हैं, याद रखना भगवान सब देख रहा है। अगर सोचो कि इस पे डंडा मारने से क्या होगा, वो होगा तो वो भगवान देख रहा है। जब होगा तो फिर तुम सोचोगे कि अरे यार मैंने तो कुछ गलत किया नहीं, मेरे साथ देखिए हुआ। एक एक चीज का हिसाब भगवान देखता है और रखता है। कर्मा जो है ना वो छोड़ता किसी को नहीं है। भगवान जितना हमें प्यार करते हैं उतना ही जीव जंतु को करते हैं। और कुत्ता तो इतना अच्छा प्राणी है, वो आपको हमेशा कुछ नहीं कहता, कभी कुछ नहीं कहता, वो तो आपसे प्यार ही करता है। कुत्ते से ज्यादा वफादार कौन है भला? अगर आप उसे भी मारोगे तो इससे अच्छा तो आप इंसान कहलाने के लायक ही नहीं हो।